उर्दू टीचर के मोजत सामीन वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे हमजा का इस्तेमाल के हवाले से बहुत सारे लोग जो अच्छे खासे पढ़े लिखे होते हैं मगर हमजा के इस्तेमाल में गलती कर बैठते हैं बल्कि बहुत से अखबार शुमारों और किताबों में भी देखा गया है के हमजा का दुरुस्त इस्तेमाल नहीं किया जाता तो आइए हमजा के दुरुस्त इस्तेमाल की बात करते हैं हमजा के इस्तेमाल के लिए चंद शराइत है मिसाल के तौर पर हमजा से पहले हर्फ अलिफ होना चाहिए अगर हमजा से पहले अलिफ हो तो अलिफ के बाद हमजा का इस्तेमाल दुरुस्तवर किया जाएगा जैसे आइए जाइए खाइए लाइए सुनाइये वगैरह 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 दूसरी शर्त यह है कि हमजा से पहले वाह का इस्तेमाल हो जैसे खोइये सोइये धोये रोइये वगैरह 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 हमजा के इस्तेमाल के लिए तीसरी शर्त यह है कि हमजा से पहले हर पर जबर हो जैसे गए नए गई वगैरह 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 याद रहे जो लोग दिए कीजिए लीजिए वगैरह में हमजा का इस्तेमाल करते हैं वो इमला की गलती करते हैं क्योंकि इन अल्फाज के आगाज़ में हर्फ के नीचे जेर है